हेलो गाइस, कैसे हो? आशा करता हूँ अच्छे होंगे आप लोग, सुस्त से मस्त है। मेरे पास 20 किलो का हाई पावर का जो फेविकॉल आया है बाल्टी, उसको मैं अभी ओपन कर रहा हूँ। ओपन करने के बाद इसके अंदर आपको एक टोकन मिलेगा, और टोकन अगर आपके पास होगा तो मुझे व्हाट्सअप कर दीजिएगा। इसका जो पेमेंट आएगा हमें फ़ोनपे गूगल पे कर देंगे। देखो मैं इसको डब्बा को खोल रहा हूँ। खोलने के बाद 2 चिरोनी मिलेगा फेविकॉल जो लगाने वाला, मतलब ऊपर का जो चप्पा है ना, वो ऐसे वाला कलर का आएगा 2। देखो अभी खोल रहा हूँ, उसके अंदर निकलेगा। देखो या ओपन हो गया। देखो अभी इसका साइड में घुसा हुआ है। देखो ये वाला टोकन जो निकल रहा हूँ, हाँ देखो ये निकल गया, चिरोनी भी निकल गया। ठीक है, अगर है तो मुझे व्हाट्सअप करो ये वाला नंबर पे। ठीक है, जितना इसका पेमेंट बनेगा मैं पेमेंट दे देंगे। ठीक है, पेमेंट के लिए कुछ दिक्कत नहीं पड़ेगा। फ़ोनपे गूगल पे आपको कोई भी पेमेंट किसी में चाहिए तो ले लो। ठीक है, मुझे कुछ दिक्कत नहीं है। ठीक है, स्कैनर भेज दो।